दोस्तों ये है SPA 1500 वाट PA पावर एम्पलीफायर। ये एम्पलीफायर भी ख़राब हो गया है तो हम इसको ठीक करेंगे। तो पहले हम इसको सीरीज लाइन में इसको टेस्ट करेंगे, उसके बाद हम इसको ठीक करेंगे। दोस्तों हमने एम्पलीफायर को खोल लिया है। अभी हम इसको सीरीज लाइन में चेक करेंगे। देखिए इसका वॉल्यूम हमने 0 कर दिया है और बेस का वॉल्यूम भी 0 कर देते हैं और ट्यूबल का भी 0 कर दिया है। अभी हम इसको सीरीज लाइन में दे देते हैं। इसका जो बॉक्स का कनेक्शन हमने कर दिया है, तो अभी हम सीरीज लाइन में इसको चालू करते हैं। सीरीज लाइन में लगा दिया है। अभी इसका पावर स्विच ऑन करते हैं। देखिए पावर स्विच ऑन कर दिया। देखा दोस्तों, मास्टर वॉल्यूम 0 है और बेस का भी 0 है और ट्रिबल का भी 0 है। तब भी देखिए इसका जो 3 LED जो लेवल लाइट है, आउटपुट का लेवल लाइट है, देखिए वो 3 LED जल रहा है। और एम्पलीफायर में देखिए हमिंग आ रहा है, बहुत सारा हमिंग है। और इसका देखिए जो सीरीज लैम्प, देखिए सीरीज लैम्प भी तेज़ी से जलता है। तो हम इसका वॉल्यूम भी बढ़ाते हैं। देखा हमने वॉल्यूम बढ़ा दिया, कैसा हो रहा है। देखा वॉल्यूम बढ़ाने के बाद देखिए इसका जो लाइट था वो चला गया है। लेवल लाइट, आउटपुट का लेवल लाइट देखिए बंद हो गया है। फिर भी देखा वॉल्यूम बढ़ाने से कैसा आवाज़ निकलता है। तो दोस्तों यही प्रॉब्लम इसका है, तो ये प्रॉब्लम को हम ठीक करेंगे। तो इसका जो ये जो एम्पलीफायर है, देखिए दोस्तों, ये जो बेस ट्यूबल का ये जो बोर्ड है, यही बोर्ड का प्रॉब्लम है। तो इस बोर्ड को हम खोल लेते हैं, उसके बाद हम इसको ठीक करेंगे। तो पहले इस बोर्ड को हमने खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने ये जो बेस ट्यूबल का बोर्ड, इसको हमने खोल लिया है। तो अभी हम इसको पहले ये जो देखिए इसका ये जो टैपिंग जो पॉइंट है, देखिए 1 2 3 ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को हमने पहले इसको डायरेक्ट सोल्डरिंग करेंगे। ये जो सॉकेट है, इसको हम इस सॉकेट को हम अलग कर देंगे। हम ये जो वायर है इसको डायरेक्ट बोर्ड में कनेक्शन कर देंगे। तो 1 2 3 ये 3 पॉइंट को हम सोल्डरिंग कर देते हैं। दोस्तों देखिए ये जो 3 पॉइंट है, 1 2 3, ये 3 पॉइंट को हम सॉकेट से अलग करके डायरेक्ट इस बोर्ड में कनेक्शन कर देते हैं। तो पहले हम इसको कर देते हैं, एक एक करके 3 को हम सोल्डरिंग कर देंगे। पहले इसको करते हैं, देखिए ऐसे हम कटिंग करते हैं और पॉइंट कर देते हैं। ठीक है, इस सॉकेट को हम बाद दे देंगे। ठीक है,
एक सर्किट को हमने सोल्डरिंग कर दिया है। देखिए, ये देखिए, इसको हमने बात दे दिया है और डायरेक्ट इसमें कनेक्शन कर दिया है। देखा, बाकी ये जो दोनों है इसको भी हम कर देते हैं। तो इसको भी सोल्डरिंग कर देते हैं। देखिए, और एक सॉकेट को भी हमने सोल्डरिंग कर दिया है। अभी ये जो है इसको भी हम कर देते हैं। इसको भी हम सोल्डरिंग करते हैं। ये दोस्तों, ये जो सॉकेट था वो हम डायरेक्ट कनेक्शन कर दिया है। तो दोस्तों, ये बोर्ड को हम फिट कर लेते हैं, उसके बाद हम इसको टेस्ट करेंगे। तो अभी इसको फिटिंग्स कर लेते हैं।
दोस्तों इसको हमने फिट कर लिया है। अभी हम इसको चेक करेंगे। तो इसका जो वॉल्यूम नॉब था इसको भी हम लगा देते हैं। 0 में रख दिया है और बेस का भी लगा देते हैं। इसको भी 0 में कर दिया है और ट्रिबल को भी हम फिट कर लेते हैं। इसको भी फिट कर लिया है। देखिए सभी वॉल्यूम को हमने 0 कर दिया है। अभी हम इसको लाइन देते हैं। सीरीज लाइन में हमने दे दिया है तो इसको हम लाइन देते हैं। और बॉक्स का तो कनेक्शन पहले कर दिया था, तो अभी हम इसको लाइन देते हैं। देखिए लाइन दे दिया है। देखिए ये जो सीरीज लैम्प देखिए, एक लैम्प देखिए नॉर्मल है। पहले तेज़ी से जल रहा था, अभी ये नॉर्मल है। और देखिए यहाँ पर वो जो 3 लेवल लाइट का जो आउटपुट का जो लेवल लाइट है उसका जो 3 एलईडी जल रहा था वो अभी नहीं जल रहा है। तो अभी हम इसको वॉल्यूम भी बढ़ाएंगे। वो जो आवाज़ हुआ था वो अभी था कि नहीं हम देख लेते हैं। तो पहले हम मास्टर वॉल्यूम का बढ़ा देते हैं। देखिए बढ़ा दिया है, फुल कर दिया है, कुछ नहीं है, देखा। और इसको भी बढ़ा देते हैं। देखिए कुछ नहीं है। देखिए ये मशीन का ऑसिलेशन है, वो जो आज था वो नहीं है। तो अभी हम इसको गाना बजा के टेस्ट करेंगे। गाना चलाएंगे और देखेंगे इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो अभी हम इसको डायरेक्ट लाइन में दे देंगे। ये तो सीरीज लाइन ने दिया था, अभी हम डायरेक्ट लाइन में देंगे। डायरेक्ट लाइन में लगा दिया है। ये आउटपुट का भी कनेक्शन हम कर देते हैं। कर दिया है। दोस्तों अभी हम डायरेक्ट लाइन में दे दिया है। पावर स्विच ऑन करते हैं। अभी हम गाना चला के देखेंगे। ऑन कर दिया है। देखिए अभी इसका जो वॉल्यूम